हे वेलकम टू सक्सेस मंत्र एजुकेशन। कैसे हो आप सभी। तो आज की वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे? आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 100 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो जरूर देख के जाइएगा यदि आपका आने वाला कोई एसएससी का एग्जाम है या फिर कोई रेलवे के एग्जाम है। इस वीडियो में से मैं पक्का कहता हूं आपको एक प्रश्न जरूर मिलेगा आने वाले एग्जाम के अंदर, और इस वीडियो से आप नए वन वर्ड भी सीख के जाओगे जो अक्सर हम एग्जाम में भूल जाते हैं, जिनमें कंफ्यूज हो जाते हैं या जिन्हें हम अपनी बुक के अंदर अंडरलाइन करके रखते हैं। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और वो 100 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हम करते हैं। तो दोस्तों कंप्यूटर स्क्रीन पे हम आ चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा, यदि आप ऐसे क्रिएटिव तरीके से एग्जाम ओरिएंटेड करंट अफेयर डेली पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, जिसका एड्रेस है @SMET2016। तो फेसबुक बार पे जाइए, वहां पे सर्च बार में जाइए और लिखिए @SMET2016। तो आपको हमारा पेज मिलेगा जिसका नाम है सक्सेस मंत्र एजुकेशन ट्रस्ट। उसको लाइक कर लीजिए और हर रात में आपके लिए क्रिएटिव करंट अफेयर डालता हूं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड होती हैं। ये हाल ही में मैंने शेयर की हुई सारी पोस्ट है मेरी। तो जाइए जल्दी जल्दी फेसबुक पे ज्यादा जाइए, उसको लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वन बाय वन सारे हम जो 100 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं किलिंग ऑफ वन सन और डॉटर, यानी कि खुद के बेटे को या खुद की बेटी को मारना। उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं फिलिसाइड। स्पेलिंग है FILICIDE। नेक्स्ट है द साउंड ऑफ हॉर्स, जो घोड़ा आवाज करता है तो उसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ठीक है, साउंड ऑफ हॉर्स उसे हम बोलते हैं नी, NEIGH। नेक्स्ट है आपका एन एनुअल कैलेंडर कंटेनिंग इंपॉर्टेंट डेट्स एंड स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन सच एज एस्ट्रोनॉमिकल डाटा एंड टाइड टेबल्स। तो एक ऐसे कैलेंडर की यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, वो कौन सा कैलेंडर होता है हर साल जो रिलीज होता है जिसमें इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है प्लैनेटरी मूवमेंट से रिगार्डिंग। ठीक है, जैसे कि एस्ट्रोनॉमिकल डाटा हो गया, टाइड टेबल हो गई, तो उसे हम बोलते हैं एल्मेनेक। नेक्स्ट है आपका विगोरस कैंपेन फॉर पॉलिटिकल और रिलीजियस चेंज। तो यहाँ पे एक विगोरियस यानी कि एक ऊर्जावान कैंपेन आपसे पूछ रहा है जिसका जो उद्देश्य होता है पॉलिटिकल, सोशल या फिर रिलीजियस चेंज लाने का, उसे हम क्या बोलते हैं? क्रूसेड। नेक्स्ट है आपका एक्सेसिवली कंसर्न्ड विद माइनर डिटेल्स और रूल्स। तो उसे हम क्या बोलेंगे? जो बिल्कुल ज्यादा ही ध्यान देता है छोटी छोटी डिटेल्स के ऊपर, रूल्स के ऊपर, तो उसे हम बोलते हैं पेडेंटिक। नेक्स्ट है द एम्बलम्स और इंसाइनिया ऑफ रॉयल्टी। रॉयल्टी का जो चिन्ह होता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं रिगेलिया। नेक्स्ट है डिनोटिंग अ सिन दैट इज नॉट रिगार्डेड एज डिप्राइविंग द सोल ऑफ डिवाइन ग्रेस। इसे बोला जाता है वेनियल, जिसे हिंदी में बोला जाता है क्षम्य। नेक्स्ट है वर्ड्स रिटन ऑन द टॉम्ब ऑफ अ पर्सन। तो जो कब्र पे वर्ड लिखे होते हैं किसी व्यक्ति के, उसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों? एपिटल। नेक्स्ट है अ पर्सन हु डेलिबरेटली सेट्स फायर टू अ बिल्डिंग। ठीक है, जो बिल्डिंगों को आग लगाता है, ठीक है, नुकसान पहुंचाता है, उसे हम क्या बोलते हैं? डेलिबरेटली यानी कि जानबूझकर, उसे बोलते हैं आर्सोनिस्ट। वन हु मेक्स एन ऑफिशियल एग्जामिनेशन ऑफ अकाउंट्स। सो जो ऑफिशियली एग्जामिन करता है अकाउंट्स को, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं ऑडिटर। अ पर्सन हु इज ब्लाइंडली डिवोटेड टू एन आइडिया और अ पर्सन डिस्प्लेइंग एग्रेसिव और एग्जैगरेटेड पैट्रियोटिज्म, उस व्यक्ति को हम क्या बोलेंगे? ठीक है, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं चौवनिस्ट, अंध राष्ट्रवादी। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, CHAUVINIST। वन हु स्नीयर्स, स्नीयर का मतलब होता है तिरस्कार करना किसी का, एट द बिलीव्स ऑफ अदर्स। तो वो जो दूसरों के बिलीव्स का क्या करता है? तिरस्कार करता है, उसे हम क्या बोलते हैं? साइनिक, मानव द्वेषी। अ लीडर और ऑरेटर हु एस्पाउज्ड का मतलब होता है समर्थन करना, द कॉज ऑफ कॉमन पीपल। ठीक है, तो ऐसे लीडर को, ऐसे वक्ता को हम क्या कहेंगे? जो आम जनता के कॉज का समर्थन करता है, उसे हम क्या बोलेंगे? डेमेगोग, प्रजानायक। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, DEMAGOGUE। अ पर्सन हैविंग अ सोफिस्टिकेटेड यानी कि जटिल चार्म। तो अ पर्सन हैविंग सोफिस्टिकेटेड चार्म, उसे हम बोलेंगे डेबोनियर, जिसे हिंदी में बोलते हैं खुश मिजाज व्यक्ति जो होते हैं।
अ डेबलर, डेबलर्स मतलब कि जो सीरियस नहीं है काम में। अ डेबलर इन आर्ट साइंस एंड लिटरेचर, ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहेंगे, ऐसे व्यक्ति को कहेंगे डिलेटेंटे। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, जिसे हिंदी में शौकिया बोलते हैं, DILETTANTE, तो इसमें टी का एक पेयर होता है। नेक्स्ट है वन हु रन्स अवे फ्रॉम जस्टिस, भगोड़ा जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, जस्टिस न्याय से जो भागता है, फ्यूजिटिव जिसे हम बोलते हैं। अ पर्सन हु एक्ट्स अगेंस्ट रिलीजन, जो धर्म के खिलाफ काम करता है उसे हम बोलते हैं अधर्मी, यानी कि हेरेटिक, विधर्मी हिंदी में इसे बोलते हैं। वन हु शोज सस्टेन्ड एंथुसियास्टिक एक्शन विद अनफ्लैगिंग विटैलिटी, अनफ्लैगिंग विटैलिटी का मतलब अप्रभावी जीवन शक्ति, ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं हम, इनडेफिटिगेबल, जो कि न थकने वाला, ठीक है, बहुत ज्यादा एनर्जी होती है जिसके अंदर। Someone who attacks cherished ideas और ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस, तो ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहेंगे, ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं इकोनोक्लास्ट, जिसे हिंदी में बोला जाता है प्रतिमा ध्वंसक, ठीक है, जो मूर्तियों को तोड़ता है, नुकसान पहुंचाता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं इकोनोक्लास्ट। ऑफ अ फोर्टिफाइड पोजीशन अनेबल टू बी कैप्चर्ड और ब्रोकन इनटू, ठीक है, जिसे आप तोड़ के अंदर नहीं घुस सकते, जिसे आप कैप्चर जीत नहीं सकते, कैप्चर नहीं कर सकते, उसे हम बोलते हैं इम्प्रेग्नेबल, अभेद हिंदी में जिसे बोला जाता है। अ पर्सन हु प्राइमरली कंसर्न्ड विद मेकिंग मनी एट द एक्सपेंस ऑफ एथिक्स, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो किराए पे काम करता है सिर्फ पैसे के लिए, ठीक है, उसे हम बोलते हैं किराए का टट्टू हो गया, और जिसे इंग्लिश में बोला जाता है मर्सेनरी। अ स्कोल्डिंग नैगिंग, नैगिंग यानी कि झिड़कने वाली, जो झिड़कना, नैगिंग का मतलब झिड़कना। बैड टेम्पर्ड वुमेन, जिसको जल्दी ही गुस्सा आ जाता है। अ स्कोल्डिंग गाली देने वाली, नैगिंग झिड़कने वाली, बैड टेम्पर्ड जल्दी गुस्सा होने वाली वुमन, उसको हम बोलते हैं टर्मेगेंट, ठीक है, टर्मेगनेंट, झगड़ालू, इसकी स्पेलिंग है TERMAGANT, टर्मेगेंट। वन हु पोसेसेस आउटस्टैंडिंग टेक्निकल एबिलिटी इन अ पर्टिकुलर आर्ट और अ फील्ड, तो किसी पर्टिकुलर फील्ड के अंदर बहुत ज्यादा जिसके पास टेक्निकल एबिलिटी होती है, ठीक है, महारत हासिल होती है उसके अंदर, उस फील्ड के अंदर, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं वर्चुओसो, वर्चुओसो। कला प्रवीण व्यक्ति। अ लार्ज बंडल बाउंड फॉर स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट, गठड़ी हम जिसे बना लेते हैं, वहां यहाँ पे इसकी बात कर रहा है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं बेल। अ फैमिली ऑफ यंग एनिमल्स, जो फैमिली होती है यंग एनिमल्स की, उसे हम बोलते हैं ब्रूड। एन एक्सक्लूसिव सर्कल ऑफ पीपल विद अ कॉमन पर्पस, या अ स्मॉल क्लोज निट ग्रुप ऑफ पीपल हु डू नॉट रेडली अलाउ अदर्स टू ज्वाइन देम, एक छोटा सा लोगों का ग्रुप जिनका अपना ही कोई पर्पस होता है, दूसरे लोगों को आसानी से अपने ग्रुप में शामिल नहीं होने देते, उन्हें बोला जाता है क्लिक, CLIQUE, स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका अ कम्युनिटी ऑफ पीपल स्मॉलर देन अ विलेज, उसे क्या बोला जाता है, उसे बोला जाता है हैमलेट। अ टेम्परेरी पुलिस फोर्स, अ टेम्परेरी पुलिस फोर्स को बोला जाता है पोसे, POSSE। अ पर्सन एम्प्लॉयड टू ड्राइव अ प्राइवेट और हायर्ड कार, ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है शॉफर, जिसकी स्पेलिंग है CHAUFFEUR। अ कीपर और कस्टोडियन ऑफ अ म्यूजियम और अदर कलेक्शन, तो ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं, जो कस्टोडियन होता है म्यूजियम का, वहां की चीजों का ध्यान रखता है, क्यूरेटर बोलते हैं। द यूज ऑफ द फिंगर्स एंड हैंड्स टू कम्युनिकेट एंड कन्वे आइडियाज, तो यहाँ पे ये बात कर रहा है कि वो ऐसी भाषा जिसमें हम उंगलियों द्वारा साइन बना के एक दूसरे व्यक्ति एक दूसरे के साथ बात करते हैं अपने फिंगर्स के साइंस के साथ, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं डेक्टोलॉजी, उंगलियों द्वारा बनाए गए चिन्हों द्वारा व्यक्तियों के बीच आपस में संबंध स्थापित करना। अ पर्सन हु सेल्स एंड अरेंजेस कट फ्लावर्स, जो व्यक्ति क्या करता है, फ्लावर बेचता है, फूल बेचता है, उसे हम क्या बोलते हैं, फूल वाला, और इंग्लिश में फ्लोरिस्ट। द ब्रांच ऑफ साइंस कंसर्न विद द ओरिजिन स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन ऑफ रॉक, तो कौन सी वो साइंस की फील्ड है जिसमें हम जो चट्टाने होती हैं उसके ओरिजिन स्ट्रक्चर और कंपोजिशन को पढ़ते हैं, उसे हम बोलते हैं पेट्रोलॉजी। वन हु स्टडी द इलेक्शंस एंड ट्रेंड्स इन वोटिंग, तो जो इलेक्शन चुनाव की स्टडी करता है, ठीक है, और वोटिंग ट्रेंड की स्टडी करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं
सेफोलॉजिस्ट, चुनाव विश्लेषक। A hole or a tunnel dug by a small animal, especially a rabbit, as a dwelling. रहने के लिए जैसे रैबिट एक गड्ढा खोद देता है, उसे हम क्या बोलते हैं? मांद बोलते हैं वैसे तो हिंदी में हम, इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसे? बुरो, BURRO। A room in a public building where outdoor clothes or luggage may be left, तो उसे हम क्या बोलते हैं? क्लॉक रूम, ठीक है, कपड़ द्वार। A small shelter for a dog, कुत्ते के लिए एक छोटा सा घर जो बनाते हैं उसे हम बोलते हैं कैनल। गवर्नमेंट बाय न्यू और इनएक्सपीरियंस्ड हैंड, मतलब कि नए लोगों द्वारा जो शासन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? नियोक्रेसी। और जो गॉड के द्वारा शासन होता है, पॉलिटिकल सिस्टम बेस्ड ऑन गवर्नमेंट ऑफ मैन बाय गॉड, सो भगवान के द्वारा जो शासन चलाया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? थियरकी। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, THEARCHY। अ सोलोमन प्रोसेशन, प्रोसेशन मतलब कि जुलूस टाइप हो गया, स्पेशली फॉर अ फ्यूनरल, जो शव यात्रा होती है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं कॉर्टेज। वियोलेटिंग द सैंक्टिटी ऑफ अ चर्च, चर्च की पवित्रता को भंग करना, उसे हम क्या बोलते हैं? सैक्रिलेज, अपवित्रीकरण। टू ट्रांसफर वंस अथॉरिटी टू अनदर, अपनी अथॉरिटी दूसरे को ट्रांसफर कर देना, उसे हम बोलते हैं डेलीगेट। टू इंक्रीज द ग्रेविटी ऑफ एन ऑफेंस और द इंटेंसिटी ऑफ अ डिसीज, किसी भी अपराध की इंटेंसिटी यानी कि उसकी तीव्रता को बढ़ा देना या किसी बीमारी का बढ़ना, उसे हम क्या बोलते हैं? एग्रेवेट, भड़काना हिंदी में जिसे बोलते हैं। एग्रेवेट की स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, AGGRAVATE। टू फ्री समबडी फ्रॉम ऑल ब्लेम, विमुक्त कर देना किसी को सारे ब्लेम से, दोषों से, उसे हम बोलते हैं एक्सोनरेट। द एरिया ओवर विच एन ऑफिशियल हैज कंट्रोल, जो जिस क्षेत्र के ऊपर, जैसे कि मान लो एक पुलिस रेंज होती है, ठीक है, कोई भी पुलिस थाना होता है, ठीक है, उसका एक अपना एरिया होता है जिसके ऊपर उसका कंट्रोल होता है, तो उसे हम बोलते हैं ज्यूरिसडिक्शन, यानी कि जो अधिकार क्षेत्र होता है, ठीक है। सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ इलेक्शन ट्रेंड्स, तो उसे हम क्या बोलते हैं? इस प्रक्रिया को, इसको बोलते हैं हम सेफोलॉजी। somebody or something with the same name as a somebody or something else, तो एक दूसरे का नाम जो होता है बिल्कुल सेम होता है, उसे बोलते हैं हम नेम से। अ ब्रीफ और अ शॉर्ट स्टे एट अ प्लेस, किसी जगह पर थोड़े समय के लिए रुकना, उसे हम बोलते हैं सोजर्न। सोजर्न की स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, SOJOURN। अ कलेक्शन ऑफ स्लेव्स, गुलामों का जो समूह होता है उसे हम क्या बोलते हैं? कोफल। अ डॉक्टर हु स्पेशलाइजेज इन द आई डिसीज ऑफ द आईज, तो आंखों का जो विशेषज्ञ होता है उसे हम क्या बोलते हैं? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, नेत्र विशेषज्ञ। अ फिगर ऑफ स्पीच बाय विच अ थिंग इज स्पोकन ऑफ एज बीइंग दैट विच इज ओनली रिसेंबल, मतलब कि एक दूसरे जैसे हम बोल देते हैं ना कि जो उसकी ताकत है वो 7 हाथियों के बराबर है, तो मतलब कि एक दूसरे को हम जो कंपेयर करते हैं, रिसेंबल्स एक दूसरे की करते हैं, ऐसे जो फिगर ऑफ स्पीच हम बोलते हैं, इसके लिए हम क्या बोलेंगे? इसके लिए हम बोलेंगे सिमाइल, ठीक है। अ ग्रुप ऑफ 3 पावरफुल पीपल, उसे हम क्या बोलेंगे? ट्रायमविरेट, ठीक है, तिगड़ी, 3 की तिगड़ी जिसे हिंदी में बोलते हैं। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, TRIUMVIRATE। जोकुलर, जोकुलर का मतलब होता है हास्यकार, ठीक है। अ पर्सन हु इज फुल ऑफ अम्यूजिंग एनेक्डोट्स, जो चुटकुले छोड़ता रहता है उस व्यक्ति को हम बोलते हैं वैग। अ लार्ज स्लीपिंग रूम विद मैनी बेड्स, तो एक बहुत बड़ा कमरा जिसमें बहुत सारे बेड हों, उसे हम क्या बोलते हैं? डॉर्मिटोरी, शयनागार। अ माइल्ड और इनडायरेक्ट एक्सप्रेशन सब्सटीट्यूटेड फॉर एन ऑफेंसिव और हार्श वन, इसे क्या बोला जाता है? इफेमिज्म, व्यंजना हिंदी में बोलते हैं जिसे। अ नैरो स्ट्रेच ऑफ अ लैंड कनेक्टिंग टू लार्ज बॉडी, तो बड़ी लार्ज बॉडी को आपस में जो लैंड कनेक्ट करता है उसे हम क्या बोलते हैं? स्टोमस। अ पर्सन इन अ व्हीकल और अ हॉर्स बैक एस्कॉर्टिंग अनदर व्हीकल, तो आपने देखा होगा जब भी कोई काफिला चलता है वीआईपी का, आगे उसके जो है गाड़ियां चलती हैं और या फिर जो मोटरसाइकिलें चलती हैं, ठीक है, उसको एस्कॉर्ट करने के लिए, तो उसे हम बोलते हैं आउटराइडर्स।
अ पर्सन इंटरेस्टेड इन अ कलेक्टिंग, स्टडिंग एंड सेलिंग ऑफ ओल्ड थिंग्स, जिसको पुरानी चीजें इकट्ठा करने का शौक है, उनको पढ़ने का शौक है, बेचने का शौक है, उसे हम बोलते हैं एंटीक्वेरियन। स्पेलिंग नोट कर लीजिए, ANTIQUARIAN। अ पर्सन हु डज नॉट बिलीव इन एनी रिलीजन, किसी भी धर्म में जो विश्वास नहीं रखता उसे हम बोलते हैं पेगन, PAGAN। अ पर्सन हु गैम्बल्स और बेट, जो जुआ खेलता है उसे हम क्या बोलते हैं पंटर। पर्सन हु हेल्प्स इवन अ स्ट्रेंजर इन डिफिकल्टी, ठीक है, तो मुश्किलों के समय, कठोर समय के भी समय जो स्ट्रेंजर की भी हेल्प कर देता है उसे हम बोलते हैं स्मार्टन, SAMARITAN। अ पर्सन हु इज ग्रेटली रिस्पेक्टेड बिकॉज ऑफ विजडम, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी बुद्धिमत्ता की वजह से उसको बहुत ज्यादा सम्मान मिलता है उसे हम क्या बोलते हैं वेनेरेबल। अ पर्सन हु इज स्किल्ड इन हॉर्समैनशिप, ठीक है, घुड़सवारी में जो बहुत ज्यादा स्किल्ड होता है उसे हम क्या बोलते हैं इक्वेस्ट्रियन। स्पेलिंग नोट कर लीजिए, EQUESTRIAN। अ पर्सन हु किल समबडी स्पेशली फॉर अ पॉलिटिकल रीजन, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं राजनीतिक हत्यारा यानी कि असैसिन। अ पर्सन हु नोज मैनी फॉरेन लैंग्वेज, जो बहुत सारी फॉरेन लैंग्वेज जानता है, विदेशी भाषाएं जानता है, उसे हम बोलते हैं लिंग्विस्ट। अ पर्सन हु नेवर टेक्स अल्कोहलिक ड्रिंक्स, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं टेटूटॉलर। अ पर्सन हु ट्राइज टू डिसीव पीपल बाय क्लेमिंग टू बी एबल टू डू वंडरफुल थिंग्स, मीन्स जो कहता है कि मैं चमत्कार कर सकता हूं और लोगों को ऐसा मूर्ख बनाता है, ठीक है, छोटे छोटे मोटे जादू दिखा के, तो उसे हम बोलते हैं क्या ट्रिक्स्टर। अ पर्सन पेक्यूलियर, पेक्यूलियर मतलब होता है अजीब, तो किसी व्यक्ति की अजीब आदतें जो होती हैं उसे आप क्या बोलोगे, उसे हम बोलोगे इडियोसिंक्रेसी, लत, पागलपन, ऐसे व्यक्ति को बोलेंगे। A picture of a person or a thing drawn in a such a highly exaggerated manner to cause a laughter, मतलब कि किसी व्यक्ति की पिक्चर या किसी चीज की पिक्चर को ऐसे तरीके से एग्जैगरेट कर देना, ऐसे तरीके से उसको बढ़ा चढ़ा के बना देना कि जिसको देखते ही हंसने का मन करे, तो उसे क्या बोलेंगे कैरिकेचर। डिजाइन मेड बाय पुटिंग टुगेदर कलर्ड पीसीज ऑफ ग्लास और स्टोन, तो जो डिजाइन आपने बनाया है छोटे छोटे कलर्ड पीस जो ग्लास के, कांच के और पत्थर के लेके, उसे हम बोलते हैं मोसैक। एक्सट्रीम और इरेशनल फियर ऑफ हाइट, जो हाइट से डरता है काफी ज्यादा, उसे हम क्या बोलते हैं एक्रोफोबिया, ठीक है, एक्सट्रीम और इरेशनल जो डर होता है उसको हम बोलते हैं एक्रोफोबिया। फ्लैट मेटल और अ पोर्सिलिन प्लेट फिक्स्ड ऑन अ वॉल एज एन ऑर्नामेंट और मेमोरियल, तो घर के बाहर कोई फ्लैट मेटल का पीस, पोर्सिलन की प्लेट हम लगा देते हैं, ठीक है, ऑर्नामेंट के तौर पर, मेमोरियल के तौर पर, उसे हम क्या बोलते हैं प्लेक। हैबिचुअली साइलेंट और टॉकिंग लिटल, मतलब कि जो जिसकी आदत ही है कम बोलने की, ऐसे व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं टेसिटर। हैविंग जूसी और फ्लैशी एंड थिक टिश्यू, उसे क्या बोला जाता है सुकुलेंट। इसकी स्पेलिंग नोट कर लीजिए, SUCCULENT। इन अ थ्रेटनिंग मैनर, ठीक है, भयानक रूप से, उसे हम क्या बोलते हैं घैस्टली। नोट कर लीजिए स्पेलिंग GHASTLY। लिविंग टुगेदर ऑफ अ मैन एंड अ वुमेन विदाउट बीइंग मैरिड टू ईच अदर, इन जो लिविंग रिलेशनशिप में रहते हैं, ठीक है, बिना शादी किए जो लड़के लड़की साथ रहते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं कॉन्क्यूबिनेज, CONCUBINAGE, बेविवाहित साथ रहना। मटेरियल दैट चेंजेस नेचुरली बाय द एक्शन ऑफ बैक्टीरिया, जिस बैक्टीरिया अपना जो है उसको चेंज कर देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, ऐसे मटेरियल को हम क्या बोलेंगे बायोडिग्रेडेबल, ठीक है, जैसे हमारा पत्ते होते हैं, कोई भी ऑर्गेनिक चीज होती है वो बायोडिग्रेडेबल होती है क्योंकि बैक्टीरिया एक समय के बाद उसको खत्म कर देते हैं। मीनिंगलेस लैंग्वेज विद एन एग्जैगरेटेड स्टाइल इंटेंड टू इम्प्रेस, कोई भी ऐसी मीनिंगलेस लैंग्वेज जिसको बढ़ा चढ़ा के व्यक्त किया जाता है सिर्फ इंप्रेशन डालने के लिए, उसे हम क्या बोलते हैं रिटोरिक। मनी पेड टू एम्प्लॉइज ऑन रिटायरमेंट, उसे हम क्या बोलते हैं ग्रेचुटी। नॉट टू बी मूव्ड बाय एंट्रिटी, एंट्रिटी मतलब कि विनती, कोई विनती करने से भी ना हटे, उसे हम क्या बोलते हैं इनएक्सोरेबल, अनमनीय। वन हु कैन थिंक अबाउट द फ्यूचर विद इमेजिनेशन एंड विजडम, जो फ्यूचर को सोच सकता है, इमेजिन कर सकता है अपनी समझदारी से,
ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, विजनरी, मतलब कि जो दूर की सोच रखता है। वन हु कैन वॉक ऑन रोप्स, जो टाइट रोप, जो टाइट कसी हुई रस्सी होती है उसके ऊपर जो चल सकता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं फनम्बुलिस्ट। स्पेलिंग नोट कर लीजिए, FUNAMBULIST। वन हु कैटल्स टू द लो डिजायर ऑफ अदर्स, वह जो दूसरों की कम इच्छाओं को पूरा करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, पेंडरर। स्पेलिंग नोट कर लीजिए, PANDERER। वन हु कलेक्ट्स कॉइन, सिक्के इकट्ठा करता है, जो उसे हम क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मैटिस्ट। वन हु डिजर्ट्स हिज प्रिंसिपल और बिलीव्स, जिसने अपने सिद्धांत त्याग दिए हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, रेनिगेट, सर्वधर्म त्यागी। वन हु डज नॉट केयर फॉर लिटरेचर और आर्ट, ठीक है, जो साहित्य और कला की केयर नहीं करता, उसे हम बोलते हैं फिलिस्तीन। वन हु एंजॉयज इन्फ्लिक्टिंग पेन ऑन हिमसेल्फ, जो जिसको खुद को ही दुख दे के सुख मिलता है, उसे हम क्या बोलते हैं, मैसोचिस्ट। अ पर्सन स्पेशली अ मैन हु फ्रीली इंडल्ज इन सेंसुअल प्लेजर्स विदाउट रिगार्ड टू मॉरल प्रिंसिपल्स, तो इस ऐसे व्यक्ति को क्या बोला जाता है, लिबर्टाइन, यानी कि कामुक। वन हु हैज सडनली गेन न्यू वेल्थ, पावर और प्रेस्टीज, यानी कि जिसे हम कल का नवाब बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, उसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे, परवेन्यू। वन हु हाइड्स अवे ऑन अ शिप टू ऑब्टेन अ फ्री पैसेज, तो जो जहाज पे लुक जाता है, ठीक है, फ्री पैसेज, जैसे कि मान लीजिए कोई समुद्री शिप जा रहा है, कोई कंटेनर शिप जा रहा है, कंटेनर के अंदर छुप गया एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाने के लिए, तो उसे हम क्या बोलते हैं, स्टो अवे। अ पोल और अ बीम यूज्ड एज अ टेम्परेरी सपोर्ट, तो उस पोल को हम क्या बोलते हैं, एज अ टेम्परेरी सपोर्ट उसको हम यूज करते हैं, उसे हम बोलते हैं प्रॉप। अ राउंड और अ सिलेंड्रिकल कंटेनर यूज्ड फॉर स्टोरिंग थिंग्स सच एज फूड, केमिकल्स और रोल ऑफ फिल, तो ऐसा सिलेंड्रिकल कंटेनर जिसमें हम खाना स्टोर करके रखते हैं, केमिकल स्टोर करके रखते हैं, जो सिलेंड्रिकल शेप का होता है, उसे हम बोलते हैं कैनिस्टर। सी अबाउंडिंग इन आइलैंड, सो आर्किपेलागो, जो कि जो छोटे छोटे आइलैंड होते हैं उनका जो समूह होता है, उसे हम आर्किपेलागो बोलते हैं। अ सेट ऑफ 3 रिलेटेड वर्क्स बाय सेम ऑथर, सो इसे हम क्या बोलते हैं, ट्रायोलॉजी। अ शॉर्ट जर्नी मेड बाय ग्रुप ऑफ पर्संस टुगेदर, तो इस जर्नी को क्या बोला जाएगा, इसे बोला जाएगा एक्सकर्जन। और अ शॉर्ट ट्रिप, उसे बोला जाएगा जॉन्ट। अ स्मॉल एनक्लोजर फॉर कैटल, शीप, पोल्ट्री एटसेट्रा, तो जो घेरा हम बना देते हैं, ठीक है, कैटल्स के लिए, शीप के लिए, पोल्ट्री के लिए, उसे क्या बोला जाता है, उसे बोला जाता है पेन, PEN। अ स्लाई, स्लाई लुक दैट इज लस्टफुल, स्लाई यानी कि शरारती, लस्टफुल यानी कि कामुक, तो इस लुक को क्या बोला जाएगा, लियर। अ स्मॉल हाउस विद ऑल रूम्स ऑन वन फ्लोर, तो ऐसा घर जिसमें सारे के सारे कमरे जो होते हैं एक ही फ्लोर पे होते हैं, उसे हम बोलते हैं बंगलो। अ स्पेशल फॉन्डनेस और लाइकिंग फॉर, तो इसे क्या बोला जाता है, प्रोपेंसिटी। अ स्पीच डिजाइन टू इंसाइट एक्शन, कोई भी ऐसा भाषण जो क्या करता है, भड़काने की कोशिश करता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं एग्जॉर्टेशन, प्रबोधन। तो ये थे आपके 100 वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। तो यदि आप क्रिएटिव वे में करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, तो ये हमारे फेसबुक पेज का एड्रेस आपके सामने लिखा हुआ है, इसको सर्च कीजिए फेसबुक बार में जाके, और हमारे फेसबुक पेज सक्सेस मंत्र एजुकेशन ट्रस्ट को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। हर रात जो है 10 से 11 बजे के बीच में मैं आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करवाता हूं। तो शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।